एक गांव में एक किसान और उसका दोस्त एक विशालकाय बंदर साथ रहते थे। किसान उसे अपने बेटे की तरह मानता था और रोज फल खिलाता था। लेकिन जैसे जैसे बंदर बड़ा और शक्तिशाली होता गया, लोग उससे डरने लगे। एक दिन गांव में गुस्से से भरकर बंदर ने सबको डराना शुरू किया। गांव वाले घबराकर इधर उधर भाग गए। तब किसान ने हिम्मत दिखाई। उसने रस्सी पकड़कर अपने दोस्त को शांत किया और समझाया कि प्यार और अपनापन ही असली ताकत है। उस दिन के बाद बंदर फिर से शांत हो गया और गांव वालों ने भी उसे स्वीकार कर लिया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि प्यार और धैर्य सबसे बड़े गुस्से को भी काबू में कर सकते हैं।